आप भी चाहते हैं इस बैकग्राउंड म्यूजिक को डाउनलोड करना तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक बिना स्किप किए। तो हम आ चुके हैं अपने फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र पे। तो यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले हम अपना यूट्यूब चैनल को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। तो हम अपना यूट्यूब चैनल को यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन होने के बाद इसको हम डेस्कटॉप साइट में ओपन कर लेंगे। हम डेस्कटॉप साइट में कर लेते हैं। उसके बाद होने के बाद डेस्कटॉप साइट अभी नहीं हुआ है, थोड़ा देर वेट कीजिए, हो गया। ये ऐड आ रहा है तो इसको यहाँ से हम हटा देते हैं ऐड को। इसको क्लिक करके हम हटा दिए। उसके बाद प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद योर चैनल पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद मेरा चैनल खुल चुका है, तो आपका भी ऐसा चैनल खुल चुका है। उसके बाद कस्टमाइज चैनल पे आपको क्लिक करना है। तो हम कस्टमाइज चैनल पे क्लिक कर लेते हैं। थोड़ा देर वेट कर लेंगे। उसके बाद अब खुल चुका है चैनल कस्टमाइजेशन खुल चुका है। उसके बाद आप लेफ़्ट साइड में देखिएगा तो कुछ आइकन्स दिख रहे होंगे सेटिंग्स का। उस पर थोड़ा आप ऊपर कीजिएगा तो यहाँ पे एक आइकन मिलेगा रेड कलर के नीचे जो है ऑडियो लाइब्रेरी का आइकन है। तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं तो ऑडियो लाइब्रेरी अभी खुलेगा। तो ऑडियो लाइब्रेरी खुल चुका है। तो यहाँ से हम अपने म्यूजिक का नाम को डालेंगे यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे। तो यहाँ पे हम अपना म्यूजिक का नाम डालते हैं। तो उसके लिए उस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर नाम डालेंगे। तो नाम डाल रहे हैं, देखिए सॉरी नशीला हो गया है तो इसको काट के हम नगीला करेंगे। नगीला इसको भी इंटर करेंगे। उसके बाद नीचे हमारा सॉन्ग आ चुका है, म्यूजिक आ चुका है। तो यहाँ से आप इस म्यूजिक को डाउनलोड पे क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा। और बाकी का म्यूजिक का मैं नेम यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, आप जाके यहाँ से लोड कर लीजिएगा।